हेलो जी, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और ये इस्लामाबाद में आए हैं और ये इजी बाइक हम ट्राई करने लगे हैं आज। ये कितने भी स्कूल रोड ये सर्च करना यहाँ पे है ना, ये पीछे खड़ी है। एक खलोती है ना इधर बहुत ਵੇਖ ਕਿੰਨੀਆਂ ਚਾਰ ਨਹੀਂ ये तीन जिधर खड़ी है वहाँ पे चलते हैं। ਇਹ ਲਵਾਂਗੇ ਨਾ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਫਿਰ ਦੂਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਫਿਰ ਤੀਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਾਲ तेरे नहीं आया प्लीज वेरीफाई सीएनएस ਤੂੰ ਬੁੱਕ ਕਰ तूने वेरीफाई नहीं किया? करना वेरीफाई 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 निकालो। अभी अब इजी बाइक वाली स्कूटी आज चलाने आए हैं, उसके मजे लेने आए हैं। आए मजे आए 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 के ही चलो ना, बनाओ ना अकाउंट वेरीफाई करो। ये लेना दे ना ਤੁਹਾਡਾ ਫੋਨ ਹੀ ਬੜਾ ਸਲੋ ਆਈਫੋਨ ਰੱਖਿਆ ਰੇ ओए इधर दे ਇਹ ਆਈਫੋਨ ਰੱਖਿਆ ਰੇ तुझे चलाना ही नहीं आता फिर मैं व्लॉग रहने दूँ? तुम लोग गालियाँ दे लो एक दूसरे को। दिल तो करता है इसको कान में मार के एक 33 ले लूं ले दूं इसको अच्छा दे, ले दे तू कान में, बाद में हमारी पहले इसको 33 ले दे। कान से मारन नहीं मारा खुशी का लगा के दा के 33 अच्छी जगह पे लाना ही नहीं चाहिए इन लोगों को। अच्छा जी व्हाट इज दिस जी ये दोबारा ਉਹ ਬੜੇ ਪਿੰਡੀ ਕੱਛਾ ਕੱਚ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਮਸਾ ਲੈ ਆਇਆ ਤੇ ਤੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਸਾਨੂੰ ਹੈ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੂੰ 6 ਰੋਡ ਸਦਰ ਰਾਜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਫਿਰ ਛੜਿਆ ਆ ਤੈਨੂੰ F6 F7 ਕੀ ਭਰਾ ਛੜਾ ਤੂੰ ਵੈ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਸਾਨੂੰ ਹੈ फाइनली वेरीफाई हो चुका है। मेरे नहीं होया तो मजा मेरा नहीं नाम दे रहे मेरा नहीं नाम दे रहे ओए मेरा नहीं नाम दे रहे ओए मेरा नहीं नाम दे तू वाला ये कौन कैसी कैसी मखलूक पाल ली है मैंने। ਇਹ ਬੁੱਕ ਰਾਈਡ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ बुक का राइड ही होता है ना। पहले पास तो जाना, लोकेशन चेक करके जरा। भाई के बाहर जाएंगे फिर वहाँ जाओ स्कूल रोड कितने तो यार वो वाला वो पीछे वाला रोड ये है गुगलू मार इस्लामाबाद F7 F6 गुगलू मार ये साइड ये बैक पे है भाई। देखो ना स्कूल रोड पे खलोती हुई हैं 3-4 हमें तो आते हुए कोई नहीं दिसी स्कूल रोड के अंदर गली वाली साइड पे। चलो चले चलो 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 भाई चल चला स्कूल रोड चले। अब हम जा रहे हैं स्कूल रोड पे। बना दे नहीं मैं कर रहा हूँ ना, क्या मसला है तुम्हें? मल्टी टैलेंटेड हो। स्कूल रोड चले, स्कूल रोड जाके जामा है वार्डन साहब खड़े हुए हैं। नहीं हम गलत नहीं जा रहे। राइट पे शर्म नहीं आती है ना फिर थोड़ी बहुत यार तूने कि नहीं किया सर्टिफाइड बगारत मैं नहीं बगारत चलो तुम दोनों ने लड़ लिया। लड़ नहीं लिया मानता नहीं है सच सच बनना चाहिए अरे वैसे हर जगह पे खड़ी हुई नजर आती है, अब नजर ही नहीं आ रही। हम गलत आ गए तुम बहुत ही बगैरत हो। मेरी बात थक गई है। यहाँ से लेफ्ट यहाँ से लेफ्ट कर ले, लेफ्ट हो जाए। इधर ओ यार नहीं वो स्टेडियम ने कॉल करो ओ परे परे आ स्कूल रोड से यार हेलो अरे वापस आ जा। यू आर गोइंग रॉन्ग वे सवारी के बाद एक बाइक नजर आ गई है, ठीक है। बाकी ढूंढ यहाँ पे ढूंढ। एक मैं तो लैके फिरा ना त्रै जेह्ड़े बैठे हैं मैं 3-4 3-4 ये चीज ये खड़ी है। इतनी देर से तुमको हम ढूंढ रहे हैं और तुम यहाँ आओ। क्लब लग जैसी भी आज पहले यार ऐप पे ये एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ती है। अब इसको मैं क्या करूं अब इसको तू स्कैन कर यहाँ से। नहीं हो रहा नहीं वो बैलेंस फोन इधर बैलेंस है फोन लेट्स हैव अ राइड। फोन में बैलेंस है सब्र करना, पहले सिलेक्ट तो करने दे। नहीं हो रही बुक का बाइक होगा। बुक नाउ करना 40 to 45 किलोमीटर।
You need at least 50 50 rupees in your रुपए wallet to से। book a bike. Please top up your wallet. 50 रुपए है नहीं, बैलेंस कराओ पहले। PKR 100. ये चेज सामने को चले। ओए इसकी तो रेस ही नहीं है। कार जा पर मुझे इलेक्ट्रिक है। वो ये है। तो वही है ना। मैं पर जहां कैश तो इसी पैसे से पाना हुआ बस। नहीं दरअसल वो इसी पैसे मांग Long रहा है, कैश process. नहीं है ना उस पे। अपना बाइक खड़ा करें यहीं पे। ये पेट्रोल बचाने का सबसे आसान तरीका है। क्यों भाई? मेरी गंदी शक्ल क्यों खाई जा रही तेरी आई गंदी शक्ल वही तो मैं आप दिखानी है। भी मनन दिया ये ना एक मनी मनन दिया। नहीं अकाउंट डिटेल्स नहीं दिखानी ना। चलो कमाली मेरी गाड़ी लगाओ। साइड पे हो। Yes. ये आगे पे। कमाली ब्लॉगर। निकलना यहाँ से। यार तो इसी पैसे ये इस तरह थोड़ा फंस गए हैं। यहाँ से जरा निकले तो फिर आगे ब्रो ये चेक करो ना इजी पैसे क्या आ हुआ? रहा है इस पे। इजी पैसा जैस कैसे नहीं था। इजी पैसे से जैस कैश हो जाता है। इजी पैसे से वो कर ले नहीं होता ऐसे। हाँ जी इंतजार हो रहा है अभी। इसके लिए खुआरी हो रही है। इसके लिए सेंस भी मेक सेंस करती है। सच भी मेक कर सेंस भी मेक करती है। व्हाट आर इंग्लिश हाँ। ABCD 2 3 4 ABC FG HLMNOP ZYZ ZYX भाई नु बुला ये स्कैन करना है। ये QR कोड स्कैन करना है। बुक का राइड में जाना। बुक का राइड में जा। फोकस अनलॉक बाइक अनलॉक बाइक। तेरी पिन की पाइसी है 1122। ये कर इसको स्कैन कर यहाँ पे। ये यस ये QR कोड ये वो सामने भी लगा है ना। ठीक है हटो। अनलॉक हो गई है 100% चार्जिंग ब्ला ब्ला ब्ला। ए भाई नु बुला इधर आ तो वो है की करना सबमिट कर हो गया। ओके और नहीं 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 एंड नहीं करना अभी। कुछ भी नहीं करना। चला पॉज इसको। राइड नहीं नहीं पॉज क्यों कर। हाँ पॉज कर दे। ठीक है जब रुकना होगा ना पॉज करना है इसको। ठीक है परे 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 नु मोटरसाइकिल ने परे करो यार पीछे कर जगह बना। चलो जगह बना। इसकी तो देनी है ये ओ जाए यार ये पी बाइक साइड पे कर। बाइक काट पीछे कर लॉक ना लॉक चल ना। आया दूसरा को लॉक कर लो। मेरे को रिया नहीं जाना अपनी बाइक निकाल। नहीं निकलनी तेरे पर काट चल इसको पढ़ो रिज्यूम राइट कर। ये मेरा फोन करो साथ साथ आना हमें ओके करो ओके हाँ चल। और ऐसी होनी है चल नहीं रही है ना यार इसको चलाना कितने रे तबे नहीं जान रहा मैं न थले दे दी। ओ शूटर फैटर जाती है। चल निकाल बाइक मेरा अपना निकाल बाइक। अपना वाला निकाला वो लगा। बाइक की चाबी किधर गई मेरे? चल ओ माय गॉड बाय बाय। अभी हम लोग चलाएंगे इजी बाइक। वो देखे एक बंदर जा रहा है आगे। बंदरो बंदरो ये देखें। स्नैपचैट ना आप भाभी को सेंड कर अच्छा यार ये 996336 के 15 मिनट है हमारे कोल। ये जहाँ पे पैसे खत्म हो गए ना वहाँ पे बंद। हाँ यही बात है। यही होगा जी। जहाँ पे पैसे खत्म होंगे इसमें पॉज राइड करके चलाएंगे आप। ओए किधर रह गई? इसको साथ ले ले। तुमने पहली बार सीखी है। वो आ गया। अब इधर रोक इधर। ओए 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 भाई ओए आराम से। ओए आईडी कार्ड इसके जिधर मर्जी मार। ओए आराम से। आईडी कार्ड तेरा चल रुक जा रोक यहाँ पे। लोकी सानू वेखण ओ माय गॉड ओए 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 ना जानू
ओ माय गॉड, ओए ओ ज्यादा शौका था। आईडी कार्ड मेरा है तो पैसे मैं पर मेरे, ये तो चंगा है राम न चिल्लाओ। हो गया ही। साइकिल चला रही, साइकिल चला रही। ओए राम से ओए। इधर से अंदर। ओए हेलो ममा राडर जमे मैंने अब पिंडी तो आया रोज काम रही थी साथ तो करे ओए चले तुम दे चूचा। ओए ओ मेरी बारी ओए। रोक दे। तीसरे बंदे की बारी आ गई है। आगे से लेफ्ट हो, आगे से लेफ्ट होना है। चल चलना। ओ भाई उसको दबा के रख, उसको दबा के रख। बट हॉर्न क्यों दबा रहा है? उस रेस को दबा के रख। ओए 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 राइड पॉज कर दे, राइड पॉज कर दे, राइड पॉज एकदम रुक जाएगी, राइड पॉज कर दे एकदम रुक जाएगी। रोड की तरफ जाते आगे आगे जाते बहुत रुकी और रुकी रुकी आगे जाते। उसको ना पता पॉज किया कहीं तो रेन से बाहर हो गया था। ना सीना सीना। अच्छा चल चल। हाँ ट्रेन तो बाहर है, चल तू रेन से बाहर था, आजा कनेक्ट कर दे कर दे कनेक्ट कर दे कर दे कनेक्ट। यार जी मिलना भी है यार। क्या भी फिर पॉज कर दी। मजा ही रहा। मजे किया। वाह इजी पैसे इकट्ठे पास कर दिया। चल पूरा इस्लामाबाद ना किधर मोटा मारन दे उसका अपना आईडी कार्ड है। हाँ देना ये मारते मारते किसको मार चल ब्यूटीफुल रोड्स ऑफ इस्लामाबाद। और ये तीन ऐश आगे घूम रहे हैं। 3 इडियट्स। इधर इधर लेफ्ट। फाइनली झूले लेके आ गए। पॉज द राइड। राइड को हम 84 रुपये कटे ने 86 84 सही है यार। और लेने आज 100-150 रुपये ने फिरने और F7 चल रहे चलो मिला के। उधर अपने बाइक भी लेके चलते वहीं जाके खड़ी कर देंगे। चलो ये अरे पूछ कितने भी खड़ी कर सकते हैं। हाँ कहीं भी खड़ी कर दो। और मैंने पैसे किन करना टॉप अप करने पड़ेंगे। टॉप अप कर दोबारा। बहुत मजा आया। ये खड़ी हुई है जिसने भी लेनी है इजी बाइक। अच्छी इन्होंने अच्छी सही बनाई। मैं बोल रहा हूँ ना कुछ वीडियो नहीं सही बनाई। कभी तू आगे तो कभी तू पीछे से एक जगह तो रुकना। तो जगह है थी एक जगह एक थी। ठीक है जी इन्होंने बहुत अच्छी ये फैसिलिटी निकाली है। अल्लाह करे अब अल्लाह करे इसको ये पाकिस्तानी चलने दें इसको सही तरह। किसी की लाइट गायब है, किसी की बैटरी गायब है, किसी की सीट ऊपर से टूटी हुई है। प्रोटोकॉल के साथ जा रहे हैं। यल्ला हबीबी had a great experience। ठीक है बस ब्लॉग खत्म कर रहे हैं और वीडियो भी कम था। मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब चैनल। अच्छा ठीक है ओके जी अल्लाह मिलते हैं अगले ब्लॉग में। पीस। ओए चढ़ाई चढ़ेगी। चलो जी ये आखिरी और उसके बाद फिर ओए पैर लगाइए। चलो ठीक है अल्लाह हाफिज़।